दोस्तों अगर आप इस एंड्रॉइड 4 को गिव में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो देखते रहिए इस वीडियो को। इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि कैसे पार्टिसिपेट करना है। हेलो फ्रेंड्स, माय नेम इज ज्योतिष शर्मा एंड टुडे वेलकम टू माय चैनल यूडी रावत। दोस्तों आज हम करने वाले हैं इस ऑनर बैंड 4 की अनबॉक्सिंग। आप देख रहे हैं यूडी रावत, दिस इज यूडी अनबॉक्सिंग और व्हाटएवर यू वांट टू कॉल इट। लेट्स स्टार्ट। दोस्तों ज़्यादा नाटक तो करते नहीं है, बॉक्स पर जाते हैं सीधे सीधे। बाहर फोटो दिया है, सब कुछ फीचर्स लिखे हैं, एमोलेड डिस्प्ले, हार्ट रेट मॉनिटरिंग, साइंटिफिक स्लीप मॉनिटरिंग, स्विम स्ट्रोक रिकॉग्निशन वगैरह वगैरह, और नीचे ब्लूटूथ और ट्रू स्क्रीन स्लीप वगैरह बहुत सारी चीज़ें लिखी हैं। दोस्तों कोई खास नहीं है, मैं आपको बता दूंगा जो भी है अंदर से। फटाफट से खोल लेते हैं दोस्तों। हाँ तो दोस्तों अब हमें बॉक्स के कंटेंट्स की बात करते हैं। तो हमें बॉक्स में अंदर मिल जाती हैं कुछ चीज़ें, जैसे कि सबसे पहले तो हमारी मेन यूनिट, हमारी जो इस पर पैसा खर्चा किया है यार, तो मतलब ये मेन यूनिट है हमारी। दोस्तों ये है हमारी मेन यूनिट और ये है कुछ पेपर वर्क, पेपर वेस्टिंग, जो भी आप कहना चाहें इसको। और ये है हमारा एक डेटा केबल, मतलब चार्जर केबल, क्योंकि डेटा केबल तो इसमें कौन सा डेटा जाता है दोस्तों। माइक्रो यूएसबी, ये आई हैव टू कैरी वन मोर केबल, क्योंकि सब कुछ टाइप सी होने लगा है इस ज़माने में, लेकिन फिर भी मानते नहीं है। और ये कुछ दोस्तों पता तो नहीं लग रहा है क्या, कुछ डॉक टाइप सिस्टम है, देखेंगे क्या सीन है। अभी तो कुछ दोस्तों चार्जिंग का कुछ है, पता नहीं, देखिए दोस्तों पता लग जाएंगे ये चीज़ है क्या। चार्जिंग का ही है दोस्तों मेरे हिसाब से, इसमें ऐसा कुछ लग जाएगा और ये चार्ज हो जाएगा, उसके बाद इसमें लगने के बाद इसमें चार्जिंग नहीं है ऐसे कुछ है। और दोस्तों ये कुछ और कुछ साइड गाइड वगैरह मिल जाते हैं, इनको हम सब कर देते हैं साइड में और शुरू करते हैं हमारी वॉच को। मेरे हिसाब से इसमें उसकी ज़रूरत पड़ने वाली है कि क्विक स्टार्ट कैसे को ऐसे स्टार्ट करेंगे, लेकिन फिलहाल इस पर जो लेमिनेशन है इसको उतारते हैं फटाफट से। तो जैसे कि हमें उन्होंने बताया है कि इसकी में जो डिस्प्ले है ये स्क्रैच प्रूफ है, तो इस पर कुछ खास स्क्रैच आने वाली नहीं है। अब पता नहीं कौन सी प्रोटेक्शन लगाई है, तो कुछ उन्होंने इन्फॉर्म किया नहीं है। लेकिन हाँ यार दोस्तों, मतलब काफ़ी हल्का सा ही है, मतलब हमें से जैसे नॉर्मल कलाया बांध के रखते हैं, अगर आपको पता हो कलाया क्या होता है, तो इसे नॉर्मल 24 घंटे ही बांध के रख सकते हैं। मोबाइल अगर आपको स्लीप मॉनिटर करनी है 24 घंटे ही बांध के रखना पड़ेगा। हल्का सा, कुछ खास पता भी लगेगा कि आपके मतलब हाथ पर कुछ बना हुआ है। नहा सकते हैं इसको पहन के, कोई दिक्कत नहीं है। स्विमिंग कर सकते हैं तो नहा तो सकते हैं ऑब्वियसली, सो सकते हैं इजीली, ऐसा कोई खास बॉदर नहीं करेगा आपको। हल्का सा है, कुछ ज़्यादा वजन भी नहीं है इसका। दोस्तों बताया गया है कि इसमें 14 दिन की हमें बैटरी लाइफ मिलती है अगर हमने स्लीप मॉनिटरिंग ऑन नहीं कर रखी है। अगर स्लीप मॉनिटरिंग ऑन कर रखी है तो 6 दिन की, और भी कुछ और फीचर्स होते हैं उसके हिसाब से बैटरी लाइफ आपकी डिपेंड करेगी। तो सर फटाफट से इसे ऑन करते हैं। दोस्तों जैसे कि अब आपको बता दूं ये चार्ज नहीं है, तो आई हैव टू चार्ज इट फर्स्ट, उसके बाद हम इसके बारे में आगे बता पाएंगे। तो जस्ट गिव मी 5 मिनट्स। हाँ तो दोस्तों अब हमने इसे चार्ज कर लिया है, तो फटाफट से अब इससे हम अपना फ़ोन खोलते हैं और कनेक्ट करके दिखाते हैं आपको। हम दोस्तों सबसे पहले कनेक्ट करने के लिए उसमें अब रिट्राई का ऑप्शन आ रहा है, पहले मैंने करने की कोशिश की थी तो हुआ नहीं था। तो सबसे पहले तो आपको हुवाई हेल्थ नाम का ऐप डाउनलोड करना है और इसमें स्कैन टू डाउनलोड हुवाई हेल्थ ऐसा ऑप्शन आ रहा है पूरा। तो अब आपको कुछ नहीं करना है, ऑनर बैंड 4 पर क्लिक करना है, पेयर करना है, और इसमें आ जाएगा ऑनर बैंड 4। इस पर टच करके आपको नॉर्मल ब्लूटूथ पेयरिंग करनी है जैसे कि नॉर्मल होती है। प्लीज़ कंफर्म पेयरिंग ऑन ब्लूटूथ डिवाइस। ओके, ये हमने कंफर्म कर दिया दोस्तों, और पेयर लिखा गया है। कंटिन्यू करते हैं दोस्तों। इसमें 75% चार्जिंग है, काफ़ी देर से चार्ज कर रहा हूँ, हो गया है। क्लिक टू लोअर पेज, ओके हम इसे लोअर, ओके 8697 स्टेप्स एक्टिविटी, ओके कुछ में कुछ आ गया है। वॉच फेस आ गया, हमने वॉच फेस सेलेक्ट किया। अब दोस्तों शुरू हो गया है। इसमें बता रहा है 9 जनवरी वेंसडे है आज, 0 कदम चले हैं, 11:51 का लाइक उसमें वो है। इसे बांध के देखते हैं दोस्तों। दोस्तों इसमें एक वेक टू वाला फीचर है, वेक टू। अब लाइक हम जैसे हम इसे ऐसे करेंगे तो उसमें वो अपने आप स्क्रीन आ जाएगी, तो ये बहुत ही बढ़िया चीज़ है दोस्तों। ऐसे उठाते ही 11:51 लिखा आ गया है, ब्लूटूथ इसमें चार्जिंग लिखी आ रही है उठाते ही। और इसमें बाकी की चीज़ें देखें तो इसमें अपडेट नाउ कर सकते हैं हम, इसको हम लेटर करते हैं। बाकी चीज़ें देखें तो हम इसमें हम सेलेक्ट कर सकते हैं कि कौन से ऐप की नोटिफिकेशन इसमें आनी है। लाइक मैंने सेलेक्ट कर दी हैं, कैलेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं। नोटिफिकेशन पे सेलेक्ट करके हम उससे एक बार जस्ट सेकेंड दोस्तों, इसमें हम अलाउ करना पड़ेगा अपने मेन फ़ोन की सेटिंग में भी जाके। उसमें अलाउ करने के बाद हम अपनी ऐप्स की सेटिंग करते हैं। जैसे मैंने व्हाट्सएप कर दिया है दोस्तों। व्हाट्सएप के बाद हम और भी ऐसे मेरे को कुछ चाहिए नहीं दोस्तों, नॉर्मल मैसेजिंग की चाहिए, तो हमें मैसेज किया तो ऑलरेडी ऑन है। जीमेल कर लेते हैं ऑन और डन कर देते हैं। तो इसमें जैसे आपको नोटिफिकेशन आएगी जैसे ही वो इसमें हमें दिख जाया करेगी, और अगर कॉल वॉल भी आता है तो अब नॉर्मली दिख जाएगा। और इसमें जैसे ही उठाएंगे
तो अपना वो अपना टाइम देखेगा। दोस्तों बहुत चीज़ प्यारी चीज़ है दोस्तों, हमें कुछ करना ही नहीं है। हमें जैसे हमें टाइम देखना है या फिर कुछ भी नॉर्मल हमें स्टेप्स देखने हैं, हार्ट रेट देखने, उठाइए, इसमें अपने आप टाइम आ जाएगा और मतलब नॉर्मली आ जाएगा। उसमें बाकी भी चीज़ें चेक कर सकते हैं दोस्तों, जैसे कि हमारी मतलब जो भी कदम, हार्ट रेट चेक कर सकते हैं दोस्तों। मेजरिंग, प्लीज स्टे स्टिल, कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग इसमें ऑप्शन आ रहा है दोस्तों, हम इसे इनेबल कर सकते हैं, लेकिन थोड़ी बैटरी डाउन चली जाएगी क्योंकि बैटरी ज़्यादा खाता है। चलो कोई नहीं, हमें तो इनेबल करके ही रखनी है दोस्तों। और इसमें अलार्म, डू नॉट डिस्टर्ब और भी बहुत सारे ऑप्शन हैं दोस्तों। 87 मेरी हार्ट रेट बता रहा है इस टाइम में, क्योंकि शायद मैं नर्वस हूँ, पता नहीं 79 आ गई है। दोस्तों कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटर करेगा और आपको मतलब ग्राफ बना के दे देगा रैंडम गेम में, आपकी स्लीप मॉनिटर कर सकते हैं दोस्तों। अगर आपको ये बैंड अच्छा लगा है, अगर आप ये चाहते हैं, अनबॉक्सिंग तो हो गई, इसकी गिव में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, 2-4 कैमरे करने हैं, वो आपको बता देता हूँ। 10,000 व्यूज इस वीडियो में होने चाहिए, तो इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि आप इसकी गिव में जीत सकें, और 5,000 लाइक होने चाहिए, और इस वीडियो को शेयर कीजिए। और जो शेयर प्रूफ है, लाइक आपने व्हाट्सएप पे शेयर किया तो उसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना, उस स्क्रीनशॉट को संभाल के रखना दोस्तों, क्योंकि उस स्क्रीनशॉट को मैं चेक करूंगा, जो भी विनर होगा उसके पास वो स्क्रीनशॉट होना चाहिए। 1 महीने के बाद, लाइक 1 फरवरी के दिन मैं इसका रिजल्ट निकालूंगा और आपको बताऊंगा कि 1 फरवरी नहीं 15 फरवरी को इसका रिजल्ट निकालूंगा और आपको बताऊंगा कि इसका कौन जीता। तो वैलेंटाइन के बाद तैयार रहिए इसको जीतने के लिए, किसी को गिफ्ट करने के लिए मे बी। दोस्तों थैंक यू वॉचिंग गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हिट लाइक, और गिवअवेज के बारे में जानना है तो यहाँ पे वीडियो आ रही है, एक और गिवअवे चल रही है, उसको देख लेना। और यूडी न्यूज़ यहाँ नीचे आ रही है, सब्सक्राइब कर लेना इधर। थैंक यू।